अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अलबार्क इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको, क्योंकि आजकल सर्दियां हैं, ठंड है, तो हीटर मुख्तलिफ़ किस्म के मार्केट में आए हुए हैं और ये ब्रांडेड है, जापानी है। तो ये आजकल हीटर आए हुए हैं गैस वाला, लेकिन ये इलेक्ट्रॉनिक्स है। इसके अंदर किट लगी हुई है जो स्पार्कर को ऑन करती है। रिले होती है, रिले जो है वो गैस की रिले लगी होती है जिसको ऑन करता है। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो ये बाहर से आते हैं ये वाले, तो ये 110 होता है। 110 होने की वजह से बाज़ इंसान को पता नहीं चलता। तो ये 110 है। तो बाज़ औक़ात जिस बंदे को नहीं पता होता वो इसको 220 डायरेक्ट ही लगा देता है, जिसकी वजह से इसका जो सप्लाई होती है वो उड़ जाती है। जो फ़िल्टर लगे होते हैं, ZNR लगा होता है, वो उड़ जाते हैं। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे और इसको ठीक करने के बारे में भी आपको बताएंगे। ये इसका 110 ट्रांसफार्मर है जो अभी भी मैंने खोला है। 110 इनपुट AC 220, आउटपुट 110। ये है तो नाकिस ही, लेकिन ये बिल्कुल घाटी करंट बिल्कुल माइनर से लेता है। अब हम इसको ऑन करते हैं। ये हो गया ऑन। ये ऑन हो गया। अभी हम इसको खोलते हैं। ये LPG लिखा हुआ है और LPG ही पे चलता है। बाकी जो नेचुरल गैस होती है उसके ऊपर नहीं चलता। ये हम इसको खोलेंगे। सारी जापानी लिखी हुई है। मेड इन जापान है ये।
हाँ जी, ये इसकी किट है जो पैनल को भी ऑन करती है। ये इसका 220 इनपुट है, 110 सॉरी इनपुट है। उसके बाद ये इस मेन ट्रांसफार्मर से आ रहा है। बाकी इसकी कुछ सेंसर लगा हुआ है। ये रिले की है, ये नीचे ये जो रिले हैं ये रिले की आ रही है, रिले की और स्पार्कर की भी। बाकी हम इसको खोलते हैं, खोल के चेक करेंगे क्या क्या चीज़ इसकी। मशीन का हाल है। मशीन छोटी शॉर्ट है। दोबारा मशीन कितने पे है जी? ये शॉर्ट हो गया हमारा। तो कराई जाते हैं ऑटो कराई जाते हैं। ये मैं करता हूं से को कराई जाती है। हां ये इसका स्पार्कर है, स्पार्क करता है। उसके बाद बाकी रिलियों का भी है। उसके बाद सारा ये 110 से 220 लगी। तो ये जो ZNR है 110 वाला ZNR ये डैमेज हो जाता है और बाज़-औक़ात आगे भी शिफ्ट होता है। लेकिन इन्होंने सेफ्टी को बहुत मद्देनज़र रखे हुए हैं, क्योंकि सेफ्टी बहुत ही ज़रूरी है। तो ये देखिए, ये टूटा हुआ है, आपको मेरे ख्याल में नज़र आ रहा है ये। उसके बाद अभी हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करके हम चेक करते हैं पावर सप्लाई को। ये हमने खोल लिया, इसको खोल के चेक करते हैं। ये जी ये धमाका हुआ है, ये देखो ये धमाका हुआ है। ये धमाका हुआ है। उसके बाद ZNR ये जला ZNR। अभी मैं उससे अच्छा इसको हम चेक करते हैं। ZNR तो शॉर्ट ही है, ये देखिए ये ZNR है, ये शॉर्ट है, शॉर्ट है। उसके बाद ये सप्लाई आ रही है, सप्लाई इधर से होते हुए ZNR के ज़रिए ये ZNR है और ये फिल्टर कैपेसिटर है, ZNR है और ये आगे जा रही है। उसके बाद अच्छा ये हम एक साइड ये जा रही है, इधर दूसरी साइड जो है ये इससे यहाँ पे एक फ्यूज़ लगा हुआ है, ये देखिए ये नहीं आ रही, ये फ्यूज़ उड़ गया है, ये वाला फ्यूज़ यहाँ पे आप देखें तो ये लाइन हल्की सी लाइन जो है
उन्होंने फ्यूज़ की लगाई हुई थी ये वाली। अभी हम, क्योंकि हमारी कंट्री में ZNR 110 नहीं मिलता, तो हम इसको ZNR को उतार देंगे। ZNR को उतार के इसको फ्यूज़ लगा के हम चेक करेंगे। तो अभी हम पहले ZNR उतारे और ये फ्यूज़ लगा के चेक करते हैं। ये हमने फ्यूज़ लगा दिया। फ्यूज़ लग गया, बिल्कुल पतला सा लगाया क्योंकि इसका इतना लोड नहीं है इसलिए। और हम इसको अभी ये काट देंगे ZNR को। अभी हमने ZNR को काट दिया। अभी हम इसको चेक करेंगे। ZNR वाली जगह जो है वो शार्प ZNR ये ओपन है, ये देखिए कोई नहीं चल रहा। चलो मैं बैक साइड उतारता हूँ। ये देखिए ये भी ब्लास्ट हुआ है बहुत ज़्यादा। अभी इसको लगाएंगे, लगा के करेंगे चेक। अब हम इसको फिट करेंगे। फिट करने के लिए दोबारा सेम जैसे जैसे उतारी है चीज़ें वैसे वैसे हमें लगा देनी है। ये आ गई हमारी 110 मेन सप्लाई। ये आ गई रिले जो ट्रांसफार्मर सॉरी। उसके बाद स्पार्कर आ जाता है। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह मैं आपको ये जो इनके एरर होते हैं, क्योंकि आजकल ठंड है, सर्दियाँ आई हुई हैं, तो जो इनके एरर के बारे में बताऊंगा। ये इसका मोटर के लिए बंद किया हर चीज़ हमने लगा दी है। तो लगा के अब हम करेंगे इसको चेक। सप्लाई करेंगे ऑन हो गई। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको। ये होगा पैनल, अभी ऑन है, ये आवाज़ आ रही है। आपको फैन नज़र आएगा, बंद हो गया। ये फैन है, फैन की मोटर है, ये आ रही है फैन की, ये आ रही है। उसके बाद ये उसका जो रिले है, ये गैस आ रही है, गैस यहाँ पे जाएगी।
जब ये ऑन होगी तो गैस आ जाएगी। और ये हमारा स्पार्कर है। स्पार्कर की अब मैं वर्किंग दिखाता हूँ आपको। ये ऑन हो गया और आ रही है आपको यार, बिल्कुल पावर आता। ऑन हो गया। आई होप कि इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, ताकि आपको अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिले।